लैपटॉप्स हैविंग गुड इनबिल्ट स्पीकर्स, जिसमें अच्छे स्पीकर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं। ऑनलाइन क्लासेस करते वक्त आप हेडफोन्स पहन सकते हैं, बट 3-4 घंटे तक हेडफोन्स पहन के रखना इज़ नॉट रिकमेंडेड एट ऑल। सेम गोज फॉर मूवीज़ एज वेल एज लॉन्ग सेशंस ऑफ गेमिंग। यही प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मैंने अपने लैपटॉप के लिए एक एक्सटर्नल स्पीकर खरीदने का सोचा। टू बी मोर प्रिसाइज, F&D का E200 मिनी साउंड बार। एंड आफ्टर ओनिंग फॉर अ वीक, हियर इज़ माई डिटेल्ड रिव्यू ऑन दिस साउंड बार। और मैं इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि क्या आपको ये बजट साउंड बार लेना चाहिए या नहीं। फिलहाल मेरे पास स्टैंडर्ड E200 वाला मॉडल है। ये वायर्ड है, तो सबसे पहले हम लोग इसके इनिशियल इम्प्रेशंस को देख लेते हैं। ये साउंड बार ओनली कम्स इन ब्लैक कलर एंड एज यू कैन सी बॉटम लेफ्ट में F&D का लोगो दिया हुआ है, जो मेरे हिसाब से काफ़ी एस्थेटिक लगता है। चीप लोगो का प्रिंट बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि लोगो मेटल का बना हुआ है। साउंड बार पूरे प्लास्टिक का बना हुआ है, एक्सेप्ट जो फ्रंट में ग्रिल्स है वो मेटल के बने हुए हैं। I'll be honest, जब मैं इसे ऑर्डर कर रहा था I was a bit hesitant about the plastic quality, बट इस मिनी साउंड बार में हाई क्वालिटी प्लास्टिक यूज़ किया गया है। ये साउंड बार स्टीरियो है, यानी कि लेफ़्ट एंड राइट चैनल सेपरेट किया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रिल्स के पीछे। साउंड बार काफ़ी ज़्यादा लाइट है, तो आप इसे इजीली कैरी कर सकते हैं। साउंड बार के नीचे रबर ग्रिप्स दिया हुआ है, ताकि साउंड बार म्यूजिक प्ले करते समय टेबल पे स्लाइड नहीं हो एंड फिक्स रहे। ऑल्सो ये सारे साउंड वाइब्रेशंस को एब्जॉर्ब कर लेगा, तो यू वोंट हियर एनी रम्बलिंग नॉइस। साउंड बार के पीछे नेल एंकर्स दिया हुआ है, तो आप इसे इजीली वॉल पे भी हैंग कर सकते हैं, जो बहुत ही अच्छी बात है। ये साउंड बार 3 वॉट्स का आउटपुट देता है, यानी कि लेफ्ट चैनल 1.5 वॉट का आउटपुट देता है और राइट चैनल भी 1.5 वॉट का आउटपुट देता है। यहाँ पे स्टिकर में फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स और बाकी इन डेप्थ डिटेल्स दिया हुआ है। यहाँ पे एक 3.5 mm जैक दिया हुआ है, जिससे आप साउंड बार को एक दूसरे एक्सटर्नल स्पीकर, साउंड बार या हेडफोन से कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे 5 वोल्ट का DC पावर पोर्ट है, जिससे साउंड बार USB के थ्रू पावर होगा। प्लीज़ नोट कि ये वायर्ड है, तो यहाँ पे कोई बैटरी या चार्जिंग ऑप्शंस नहीं मिलेगा आपको। USB के थ्रू ही ये पावर कंज्यूम करेगा। साउंड बार के साथ आपको 3.5 mm फिक्स्ड वायर मिलेगा, जो 1.2 मीटर का है, जिससे आप साउंड बार को अपने मोबाइल, डेस्कटॉप, लैपटॉप या फिर टीवी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। और आपको 5 वोल्ट पावर केबल भी मिलेगा, जिससे आप साउंड बार को पावर के लिए USB से कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप पावर किसी भी USB के थ्रू दे सकते हैं। ये दोनों केबल्स का लेंथ एनफ है एंड मुझे कनेक्ट करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। अब मैं यहाँ पे पावर केबल को साउंड बार के साथ कनेक्ट करूँगा। लैपटॉप में कनेक्ट करने से पहले एक बार साउंड बार के साइड में भी देख लेते हैं। साउंड बार के राइट साइड में एक वॉल्यूम नॉब दिया हुआ है, ऑब्वियसली प्लस और माइनस साइन भी प्रिंट किया हुआ है, ताकि आपको पता चले कि नॉब कहाँ पे रोटेट करना है। वॉल्यूम नॉब भी पूरे प्लास्टिक का बना हुआ है एंड ट्रस्ट मी, बहुत टैक्टाइल है एंड बिल्कुल चीप नहीं लगता है। टैक्टाइल होने की वजह से आप इस नॉब से प्रेसाइज वॉल्यूम एडजस्टमेंट कर सकते हैं। अब मैं इसे लैपटॉप में कनेक्ट करता हूँ। आप कोई भी स्मार्टफोन में भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं। नोट कि स्मार्टफोन में हेडफोन जैक होना चाहिए, वरना ये कनेक्ट नहीं होगा। एंड आज स्मार्टफोन्स में हेडफोन जैक्स बहुत ही ज़्यादा रेयर है। अब मैं इसे लैपटॉप में कनेक्ट करता हूँ। सबसे पहले USB केबल को मैं लैपटॉप के USB पोर्ट में कनेक्ट करूँगा। आप किसी भी USB सोर्स में कनेक्ट कर सकते हैं। पावर कनेक्ट होने के बाद वॉल्यूम नॉब ग्लो करने लगेगा। अब मैं 3.5 mm जैक को कनेक्ट कर देता हूँ और इसका साउंड टेस्ट करूँगा। साउंड टेस्ट करने से पहले मैं एक बार लैपटॉप में वॉल्यूम सेटिंग्स दिखा देता हूँ, ताकि आप कंफर्म हो जाए कि मैंने कुछ भी एक्सटर्नल इफेक्ट्स नहीं डाला है साउंड पे और सब कुछ डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में रखा है। तो लैपटॉप में मैं वॉल्यूम सेटिंग्स में जाकर साउंड कंट्रोल पैनल में जाऊँगा, फिर स्पीकर्स में राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाऊँगा
एंड यहाँ पे आप सारे सेटिंग्स को देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने साउंड फॉर्मेट को 44,100 हर्ट्ज में रखा है। एंड अगेन ये सब आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये साउंड बार बिल्कुल प्लग एंड प्ले है, बस मैं आपको इन्फॉर्म रखने के लिए ये सब शो कर रहा हूँ। यहाँ पे टेस्ट क्लिक करने से हम लोग सुन सकते हैं स्पीकर का लेफ़्ट और राइट चैनल दोनों काम कर रहा है। अब साउंड बार का रिव्यू है तो ऑब्वियसली साउंड टेस्ट करना ज़रूरी है, तो हम लोग अब साउंड टेस्ट करके साउंड बार के बेस, ट्रेबल और गेमिंग परफॉर्मेंस को देखेंगे। एंड वी विल सी इफ दिस साउंड बार इज़ एक्चुअली वर्थ इट और नॉट। एंड प्लीज़ यूज़ अ हेडफोन ताकि आप डिफरेंस को अच्छे से फील कर पाएँ। Dig site center. We better move. Soviet engineering at its worst.
get done. You're going first next time. See a tunnel. Okay. And prisoners to match. I can take care of myself. If this continues, it won't be long before you've nothing left. I don't care what happens to me. It's only gonna get worse for you. Take it easy, sweetheart. Hear what they say. Patience. Maybe we're not so different. Who are you under there? I'm vengeance. तो यहाँ पे साउंड बार प्राइस के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छा साउंड क्वालिटी देता है। एक चीज़ मैंने नोट किया है अनफॉर्चुनेटली कि फुल वॉल्यूम में साउंड डिस्टॉर्ट होने लगता है, जो हर चीप स्पीकर्स का इनहेरेंट प्रॉब्लम है। बट एट 90% वॉल्यूम ये साउंड बार का क्वालिटी बहुत क्लीन, पंची और इम्प्रेसिव है। अगर आप लैपटॉप या मोबाइल में कैजुअली मूवीज़ या गेम खेलते हैं देन दिस इज़ द बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल इन दिस प्राइस रेंज। इसका गेमिंग परफॉर्मेंस भी मेरे को डिसेंट लगा एंड म्यूज़िक के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बस इसे आप फुल वॉल्यूम में मत यूज़ करें, यूज़ इट एट मैक्सिमम 90% वॉल्यूम एंड इस साउंड बार से आपको फिर बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा। सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड अगर आप मेरे चैनल में नए हैं देन मेक श्योर टू सब्सक्राइब दिस चैनल। मैं ऐसे ही और डिटेल रिव्यूज़ लाने वाला हूँ चैनल में, तो बने रहे मेरे साथ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, इट मोटिवेट्स मी टू मेक मोर ऑफ सच वीडियोज़। हैव एन अमेजिंग डे, स्टे सेफ एंड फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।